तो आज आपको मैं बताऊंगा खांसी के लिए कुछ टिप्स जो आपको काफी अच्छा फायदा पहुंचा सकती है। तो खांसी होने की सिचुएशन में मतलब कफ होने की सिचुएशन में आपको 2 चम्मच शहद 1 कप गुनगुने पानी में मिला के इसको दिन में 2 से 3 टाइम पीना काफी अच्छा फायदा पहुंचा सकता है। 1 गिलास गुनगुने दूध में आधी चम्मच पिसी हुई हल्दी मिला के पीना दिन में 2 से 3 टाइम काफी अच्छा फायदा पहुंचा सकता है आपको खांसी में। इसके अलावा हल्दी तुलसी लौंग का काढ़ा बना के पीना काफी अच्छा फायदा पहुंचाता है खांसी के लिए। तो इसके लिए आपको आधा कप पानी, उसमें 5 से 7 लौंग, 8 से 10 तुलसी के पत्ते, आधी चम्मच हल्दी, इन सबको मिला के आप अच्छे से बॉईल कीजिए। जब बॉईल हो जाए तो इसको छान लीजिए, उसमें 2 चम्मच शहद मिला दीजिए। इसको दिन में 2 से 3 टाइम आप लेंगे, 2 से 3 दिन में आपकी खांसी इससे ठीक हो जाएगी। इन केस ये सभी चीजें अवेलेबल नहीं है आपके पास में, तो उस सिचुएशन में 1 या 2 लौंग इसको चबा सकते हैं, तो इससे भी खांसी कुछ समय के लिए ठीक हो जाती है। इसके अलावा जब कभी आपको खांसी हो तो आप डस्ट पॉल्यूशन से बचिए। इसके अलावा खाने में खट्टी, ठंडी, तीखी, तली हुई चीजें, इन सब चीजों को अवॉइड कीजिए।